windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, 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 get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with this, I'm going to try. Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. मलिक ऑलराउंडर देखने वाले सारे दर्शकों ने जितेंद्र मलिक की राम राम। ये जोटी कल ही आई थी भाई, आज इसने बच्चा दे दिया। टॉप की जोटी है, पूरी हाइट है, फुल गोल, बिल्कुल रिंग सिंग है, पूरा लोटा है जमा। ये बच्चा है भाई आगे। थन पूसा टॉप गजब का है बिल्कुल। आज ही सुबह बच्चा दिया है इसने। एक ये जोटी आई है भाई, गोल सींग है, छोटा जोटी गजब की है, बंटा ही जोटी है जमा। थन चारों न्यारे न्यारे। देख लो भाई, थन सारे नरे नरे हैं। पोसे पासे पूरा नू बढ़िया थन काढ़ा है जोटी। इसकी रेंज है भाई 1.25 और जो बैरी है ताजी उसकी है 1,45,000 रुपये। दोनों टॉप की जोटी हैं। तो आओ विजिट करो मलिक डेयरी फार्म जींद। किसी भी टाइम आओ, जोटी एक से एक मिलेगी, टॉप फर्स्ट क्लास। ये इसका बच्चा है जो 1.25 वाली है।